नहीं नहीं, मैंने तो नहीं खाया, तूने खाया क्या? चलो फिर खाने की तलाश में कहीं जाते हैं। हाँ, मगर जाएंगे कहाँ खाना खाने? चलो वो पहाड़ के पास जो खेत है ना, वहीं पे खाना खाने चलते हैं हम लोग। नहीं नहीं, वहाँ नहीं जाएंगे, वो तो डंडा लेके हमारे पीछे ही पड़ जाता है। हम वहाँ जाएंगे तो वो हमें हाथ पे ही भगा देगा। चलो तभी हमारे वो पुराने दोस्त राजू के पास चलते हैं, वो भी हमारी मदद करेगा। हाँ सही कहा, चलो वहीं चलते हैं हम लोग।